हम क्या करते हैं, क्लास में जाते हैं और बच्चों को बोलते हैं कीप साइलेंट, चुप रहो, मेरी बात सुनो। इसकी कोई ज़रूरत ही नहीं है आपको अपनी क्लास में बोलने के लिए। जब आप क्लास में जाते हैं तो खड़े हो जाइए वहाँ जाकर और बच्चों से कुछ मत बोलिए, खड़े रहिए और बच्चों की तरफ देखते रहिए। कुछ ही देर में बच्चे साइलेंट हो जाएंगे और फिर उनसे पूछिए कि आज की स्टडी स्टार्ट की जाए। यस मैम, यही आंसर आएगा। उसके बाद आप अपनी स्टडी स्टार्ट कीजिए और डेली ये कीजिए। आप सिर्फ वहाँ जाके खड़े हो जाइए और बच्चों को स्टेयर करते रहिए, उनको घूरते रहिए जब तक कि वो साइलेंट नहीं हो जाए। 1 वीक बाद आप बच्चों से कहिए बेटा आपकी क्लास में प्रॉपर स्टडी नहीं हो पाई क्योंकि आप लोग साइलेंट ही नहीं रहते हो। जिससे कि मैं आपकी स्टडी स्टार्ट करूँ तो अब आपको मंडे से क्या करना होगा कि स्टे बैक करना होगा। यकीन मानिए बच्चे नेक्स्ट डे से साइलेंट रहने लगेंगे। आपके जाते ही सारे बच्चे साइलेंट हो जाएंगे और कहेंगे कि मैम पढ़ाई शुरू की जाए, मैम ये होमवर्क दिया था, मैम ये करेक्शन करना है। और आपको बच्चों को साइलेंट कराने की नीड ही नहीं होगी, कहने की ही ज़रूरत नहीं होगी कीप साइलेंट। ये तरीका अपना कर देखिए, आपके बच्चे आपकी क्लास में एंट्री करते ही साइलेंट हो जाएंगे।